Good morning, students. My name is Vipin Chaudhary, assistant professor and head of our department in mechanical engineering. So today we discuss the subject theory of machine, and named also as kinematics of machine and dynamics of machines. So in theory of machines, before discuss this subject, we know the basic concepts of subject and the topics relate to the subject theory of machine. So what is theory of machine? Simple, machine is what? That is to do some useful work or anything to do solve issue regarding your work with the little effort. Okay, so the subject theory of machine also named as dynamics of machine or kinematics of machine, right? We already discussed with you, right? So it deals generally with the relative motion as well as kinetic motion or dynamic in motions. So in previous semester you read applied mechanics and strength of material, right? So here you can easily read your forces, how to do this object is in motion. Now here we deals with the forces on the object, right? So I am sharing this slide with you. We discuss with the little bit about concept of chapter mechanisms with you, right? Wait for 1 minute. So I am sharing this slide. Theory of machines. So students, firstly we know about the subject word of our theory of machine, that is 5317, right? So syllabus, what we discuss in this lecture, that is simple mechanism, links, kinematic pair, lower and higher pair, kinematic chains, right? And in the next lecture we discuss inversions and different types of mechanism there. So in the syllabus we see friction, which you already read in the third semester applied mechanics. Now here we have little bit derivations about that, like in horizontal forces required to move a body on an inclined plane, upward and downward both in direction, frictional torques both for square and V threads, like screw jacks and derivations इसकी जो है वो हम करेंगे, right? And different types of bearings, उसकी applications देखेंगे. Now again it's very important chapter, that is power transmission. सबसे ज्यादा scoring chapter रहेगा ये, right? Belts, ropes, drives discuss करेंगे, types of belt drive, types of pulleys, concept of velocity ratios, slip, creep, crowning of pulleys, flat belt, V belt, right? You see on the screen, we all here we discuss these things, right? Gear terminology जो अपने drawing में already बनाई हुई है, इसको दोबारा discuss करेंगे हम यहाँ पे कि what are actual terminology, parts, their compound gears क्या, simple gear trains क्या होते हैं, spur gears के हैं, right? So what are the learning outcomes? Next slide we see, right? कि इस subject को पढ़के, इस topics को पढ़के हम क्या read कर रहे हैं, क्या gain कर रहे हैं? That is now we know about the different types of mechanism और इसकी inversions draw करेंगे, forces के बारे में measure करेंगे, right? And inclined plane और calculate efficiency of screw jack, right? Power transmission sources, velocity ratio find out करेंगे, flat belt, V belt का, right? Gears के बारे में जानेंगे. So यहाँ तक हमारे जो हैं वो 3 chapter complete होते हैं, वो first semester तक. So further we continue in your next lecture, right? So textbooks, यहाँ पे textbook अगर आप देखेंगे तो D.R. Malhotra is the best book for you, सत्य प्रकाशन, right? Diploma के लिए best book है. अगर ज्यादा deep में अपने knowledge में जाना है, you can easily go for theory of machines of V.P. Singh, that is the best book, and B.S.U.B. right? So discuss with the chapter subject theory of machine, right? What is the theory of machine? Simply in the starting of lecture I said to you that study of relative motion of various parts, जितने भी parts हैं उसके हम study करेंगे, forces का, ठीक है? और क्या चीज़? What is this? That is the various forces acting on them. कौन-कौन सी forces उसमें act हो रही हैं? Like if I take the example of piston cylinder arrangement, right? So what happened? अब you see the relative motion between them, true and faux motion हो रहा है, ये हो रहा है, right? And
कौन कौन सी फोर्सेज हैं जो उसको मोशन पे लेके आ रही हैं और बैलेंस भी कर रही हैं या अनबैलेंस कर रही हैं। सो इस चैप्टर में, इस सब्जेक्ट में हम ये सारी चीजें लर्न करेंगे वन बाई वन। नाउ स्टार्टिंग विद द थ्योरी ऑफ मशीन। सो इन द स्टार्टिंग काइनेमेटिक्स ऑफ मशीन we need to understand the concept of kinematics and dynamics. So firstly, before discussing हमें kinematics and dynamics, we must have to clear these two things. So kinematics, kinematics को क्या कहेंगे आप, कैसे कह सकते हैं kinematics, right? यहाँ पे एक simple define किया है मैंने, right? It study with the relative motion only, right? Study with the relative motion only, nothing to do with the forces. और सेकेंडली प्योर मैकेनिज्म। सो यहाँ एक बार पहले फर्स्टली डेफिनेशन यू कैन राइट दिस, राइट? ठीक है, इट डील्स विद द स्टडी ऑफ रिलेटिव मोशन ऑफ अ मशीन पार्ट्स ओनली, राइट, एंड नथिंग टू डू विद द फोर्सेस, राइट, एंड इट इज आल्सो नोन एज प्योर मैकेनिज्म और ज्योमेट्री ऑफ मशीन्स। सो काइनेमेटिक्स, हियर इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट काइनेमेटिक्स, राइट? तो इट्स जनरली डिस्कस, right, it relates with the relative motion of parts, like relative motion kaise sliding pair, if agar main books ki baat karunga, ek book ko dusri book ke upar rakh ke we can slide easily, like mere paas ek duster hai, right, duster hai aur main book yahan rakh raha hu, right, what is that, I think c ho raha hai, ye raha, right, so what is that, that is a sliding motion behind, that is a relative motion between them, so it's the best example, right, so I think easily understand हो चुका होगा कि relative motion उसके बीच में होना चाहिए और हमें से relative motion से मतलब है right forces वहाँ पे क्या कर रही हैं, कहाँ से आई हैं, right? इसका concern हमें dynamics में होगा, हम इसमें नहीं पढ़ेंगे, right? So what is kinetics? एक word है kinetic, right? Next definition में it deals with the action of forces on bodies, means अब जो ये forces थी, जो book की force हम देखे थे through and through motion में आ रही है, right? So, वो क्या कर रही है, ठीक है, इट डील्स विद द एक्शन ऑफ फोर्सेस ऑन बॉडी, वो वर्ड है काइनेटिक्स, जो कि डायनेमिक्स में डिफाइन में आता है। सो डायनेमिक्स क्या हुआ, नाउ अब काइनेमेटिक्स हमने रीड किया था, तो डायनेमिक्स इट डील्स विद द स्टडी ऑफ फोर्सेस एक्टिंग ऑन मशीन, राइट? सो डायनेमिक्स की एक बार डेफिनेशन लिखेंगे स्टूडेंट्स, राइट? तो कैसे इसको आप डिफाइन करेंगे, सो इट डील्स विद द स्टडी ऑफ फोर्सेस एक्टिंग ऑन मशीन पार्ट्स, राइट? So it is called statics and one which treats with the inertia forces. इसको underline कर लेना, right? Only, ठीक है, it comes as kinetics. जो हमने ये kinetics की ऊपर बात की है, जो कि हमें dynamics की definition में जरूर डालनी है, क्योंकि इसमें क्या है, forces के साथ concern कर रहे हैं, और forces को concern कहाँ पे कर रहे हैं, kinetics में. You can easily see there. Next we see resistant bodies. Resistant means रुकावट, रोकना. So resistant bodies which do not suffer any distortion or change of their shape by acting forces on them, right? So resistant bodies के लिए simple define कर सकते हो आप, right? So knots के लिए मैं यहाँ पे link share कर दूँगा, वहाँ से आप easily इसको copy paste कर सकते हैं, यहाँ पे हम slides में ही इस चीज को समझेंगे. If anybody any query, right? यहाँ पे आप raise कर सकते हैं hand. ठीक है, नेक्स्ट द लिंक अगेन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. लिंक का नाम कई है, यहाँ पे मैं देना भूल गया हूँ, राइट? तो लिंक को हम एलिमेंट भी कह सकते हैं और काइनेमेटिक लिंक भी कह सकते हैं, राइट? काइंडली नोट दीज थिंग्स, राइट? सो रेजिस्टेंट बॉडी और एन असेंबलेज ऑफ रेजिस्टेंट बॉडीज, राइट? नोट दैट पॉइंट. और एक रेजिस्टेंट बॉडी और एन असेंबलेज ऑफ रेजिस्टेंट बॉडीज फॉर्मिंग द पार्ट ऑफ मशीन एंड हैविंग रिलेटिव मोशन टू अदर पार्ट इस कॉल्ड काइनेमेटिक लिंक और एलिमेंट. जैसे मैं आपको बता रहा था कि लिंक को हम तीन डेफिनेशन से किसी से भी टाइप में आ सकता है, और थ्री मार्क्स में जनरली ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे पहले काइनेमेटिक्स क्या होता है, डायनेमिक्स क्या होता है, रेजिस्टेंट बॉडीज क्या है, या फिर लिंक क्या है. यू कैन एक्सप्लेन दिस इजिली. सो एग्जाम्पल इसकी पिस्टन रॉड क्रॉस एंड दैट इज इजिली आप देख सकते हो कि इसमें कोई रिलेटिव मोशन नहीं है. अगर मैं बात करूंगा इस डस्टर की, राइट, आई हैव अ डस्टर, तो जब तक ये किसी के साथ कनेक्टेड नहीं होता है, इसके बीच में रिलेटिव मोशन नहीं आता. व्हाट इज दैट, दैट इज योर क्या, दैट इज द एक रेजिस्टेंट बॉडी है ये. और अगर मैं इसको फर्दर किसी से कनेक्ट करूंगा, ठीक है, राइट, सो इट फॉर्म्स अ लिंक. ओके, सो आई होप यू अंडरस्टैंड दीज थिंग्स. नाउ बेसिक्स है कुछ लिंक्स का, कि ये बाइनरी लिंक क्या होता है, टर्नरी है और क्वार्टरनरी क्या है. बाइनरी मीन्स टू एंड्स ऑफ अ पेयर. अगर आप लिखना चाहते हैं, यू कैन इजिली राइट देयर बाइनरी लिंक. ओके, तो बाइनरी लिंक, सो इट हैविंग टू एंड्स ऑफ अ
टर्निंग पेयर मींस आप अगर आप यहाँ देख रहे हैं, एनिमेशन यूज कर रहा हूं मैं यहाँ पे स्पॉटलाइट की. सो बाइनरी लिंक राइट, ये टू एंड्स ऑफ अ पेयर, यहाँ पे आपको टू एरोस दिख रहे हैं, दैट इज टू एंड्स ऑफ अ पेयर है ठीक है. इंटरनली दैट इज अ थ्री एंड ऑफ टर्निंग पेयर, जिसके कोई तीन एंड होंगे और क्वार्टरनरी के लिए फोर एंड्स. यहाँ पे एक स्केल बनाया है 1, 2, 3, 4 राइट. ओके सो नेक्स्ट मशीन एंड स्ट्रक्चर, इट्स अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वी नो अबाउट दिस थिंग्स कि मशीन और स्ट्रक्चर में हमारे पास डिफरेंस क्या है. सो व्हाट इज मशीन, इट इज मेंट फॉर ट्रांसमिटिंग यूजफुल एनर्जी. ये स्टार्टिंग में हमने डिस्कस किया था कि मशीन है क्या, क्या हम इसको यूटिलाइजेशन कैसे करेंगे. सो इट मेंट फॉर जनरली यूजफुल एनर्जी, ट्रांसमिटिंग यूजफुल वन प्लेस टू अनदर. और साथ में सेकंड थिंग दैट इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज रिलेटिव मोशन जो है इसके बीच में होना चाहिए, अदरवाइज नो यूसेज. और अगर ये चीज नहीं है तो है क्या, दैट इज स्ट्रक्चर. अगर मैं बात करूं कि किसी कोई बॉडी खड़ी है और कोई वर्कआउट नहीं कर रहा है, दैट इज स्ट्रक्चर. इसमें क्या है कि नॉट मेंट फॉर ट्रांसमिटिंग एनर्जी और नॉट रिलेटिव मोशन बिटवीन देम ठीक है. अगेन हम इसकी सिंपल एग्जांपल ले सकते हैं डस्टर की. देखिए अगर तो मैं इससे कोई वर्कआउट कर रहा हूँ, इसमें कुछ कनेक्टिविटी करके ठीक है, स्लाइडिंग मोशन पे मैं बुक के साथ लेके आता हूँ इसको, तो दैट इज कोई मशीन. इससे मेरे को फर्दर कोई वर्क मिल रहा है तो दैट इज सम यूजफुल वर्क एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है और इसको हम मशीन कहेंगे. बट इफ आई सेड टू दिस इज अ स्ट्रक्चर, एक स्ट्रक्चर है जो कि वर्कआउट नहीं कर रहा है, वैसे के वैसे ही खड़ा है. सो इसको डिफाइन को नोट कर लेंगे. और यहाँ पे देखिए डायग्राम में आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे यू कैन सी अ सिलेंडर पिस्टन स्मॉल एंड बेयरिंग कनेक्टिंग रॉड. यहाँ पे कुछ मशीन के मशीन टोटल मशीन है और स्ट्रक्चर है यहाँ पे. तो ये आपके लिए टास्क रहेगा स्टूडेंट्स, काइंडली नोट दिस कि मुझे यहाँ पे आपने मशीन और जो है स्ट्रक्चर का पार्ट बताना है कि क्या क्या है. सो आई थिंक आई होप इट्स वेरी इजी टू यू राइट. सो नेक्स्ट एक टॉपिक है छोटा सा, ये क्लासिफिकेशन ऑफ मैकेनिज्म राइट. यहाँ पे प्लेनर और स्पेटल मैकेनिज्म, प्लेनर के लिए हम ज्यादा यहाँ पे जोर नहीं डालेंगे इस स्लाइड में. प्लेनर मैकेनिज्म दैट डील्स विद जनरली 2D लाइक टू डायमेंशनल राइट, ठीक है. जिसमें क्या होगा कि प्लेनर मैकेनिज्म रिलेटिव मोशन तो होगा इन द रिजिड बॉडीज बट आर इन वन प्लेन, और एक ही प्लेन में होगा दैट इज टू डायमेंशनल प्लेन ठीक है. और इफ देयर इज एनी रिलेटिव मोशन दैट इज नॉट इन द सेम प्लेन, यानी कि अब थर्ड भी आएगा एक्स वाई जेड जिसे हम कह रहे हैं, तो पैरेलल प्लेन 3D द मैकेनिज्म इज आल्सो अबाउट स्पेटल मैकेनिज्म. सो अदर वर्ड्स इन द प्लेनर मैकेनिज्म्स आर essentially two-dimensional while spectral mechanisms are three-dimensional. So you see the figure, you can tell me this is the mechanism or structure, right? इसके बारे में थोड़ा डिस्कस मुझे बता सकते हैं कि ये mechanism है क्या, structure है, right, right? So ये एक mechanism है, देख सकते हैं through and through motion हो रहा है, slider ठीक है, piston cylinder arrangement है, connecting rod के through हमारा ये connected है, दो links हैं यहाँ पे, मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ये जो movement कर रहा है वो साथ साथ घूमना पड़ रहा है, right? So, ये जो रोटेटिंग देख रहे हैं क्रैंक के साथ ठीक है, रोटरी मोशन है, यहाँ से आप कोई भी एनर्जी जो है फर्दर यूजफुल वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं, चाहे वो शाफ्ट को रोटेट करें, जेनसेट को रोटेट करें, एयर पंप्स के लिए है, न्यूमेटिक, कहीं एनीथिंग एल्स यू कैन डू ठीक है. अगर हम उससे ऑपोजिट में व्हीकल्स भी ड्राइव कर सकते हैं राइट. सो अगेन दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन द टॉपिक काइनेमेटिक पेयर, काइनेमेटिक पेयर. सो राइट डाउन फॉर दिस, फर्स्टली एनी टू लिंक्स विच आर कनेक्टेड टूगेदर इन सच अ वे right that relative motion is completely or successfully constrained constitutes a kinematic pair, constitutes a kinematic pair right. dobara dekhiye, a two links, any two links which are connected in such a way theek hai that relative motion is completely or successfully constrained constitute which is known as kinematic pair. now examples, bahut sare examples hain iski kinematic pair ki, aapne abhi dekhi hai piche right, that is the example for this. so crank theek hai and connecting rod, piston and cylinder, that are the best example for this. to ye diagram hai ek saath mein jahan pe thoda visibility thodi si rare hai, isme hai kya spherical, so main lag se samjhaunga aapko, don't worry about this. but you see spherical, plane, cylindrical, screw type right, ye main discuss karunga aage right. now classification of kinematic, this is the very important topic for you. बार बार पूछा जा रहा है पंजाब स्टेट बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के एग्जाम्स में, लास्ट ईयर लास्ट ईयर लास्ट ईयर, जब मर्जी उठा लो इसको नहीं छोड़ेगा ये
इसको क्वेश्चन में आएगा ही आएगा, राइट? सो टाइप्स, ओके, क्लासिफिकेशन ऑफ काइनेमेटिक पेयर. सो डिपेंडिंग अपॉन दी, सबसे पहले बात करेंगे डिपेंडिंग अपॉन दी रिलेटिव मोशन, राइट? तो उसमें कौन कौन से आएंगे? स्लाइडिंग पेयर, टर्निंग पेयर, रोलिंग पेयर, स्क्रू पेयर, स्फेरिकल पेयर, जिनकी हम बात कर रहे थे. तो स्लाइडिंग पेयर के एग्जांपल मेरे पास है, आप समझ चुके होंगे, टर्निंग पेयर, रोलिंग पेयर, स्क्रू पेयर, स्फेरिकल पेयर, ये आपको मैं आपको दिखाऊंगा, राइट? सो टाइप्स ऑफ लिंक देयर, लिंक रिजिड, फ्लेक्सिबल, फ्लूइड, राइट? सो रिजिड लिंक, रिजिड की हम पहले बात कर चुके हैं, दैट इज फिक्स्ड लिंक, राइट? कि कहीं मूव आउट नहीं करता है ये. अ रिजिड लिंक इज वन डस नॉट अंडरगो एनी डिफॉर्मेशन, ठीक है, व्हाइल ट्रांसमिटिंग मोशन. सो स्ट्रिक्टली स्पीकिंग रिजिड लिंक डू नॉट एग्जिस्ट, राइट? बट एक्चुअली पॉसिबल है, अगर इसके बगैर तो कोई काम ही नहीं होगा. कैसे? कनेक्टिंग रॉड है, क्रैंक है, रेसिप्रोकेटिंग स्टीम इंजन, इट इज नॉट दैट कैन बी कंसीडर्ड बाय रिजिड लिंक्स, राइट? सो फ्लेक्सिबल लिंक, अ फ्लेक्सिबल लिंक इज वन व्हिच इज पार्शियली डिफॉर्म्ड इन अ मैनर नॉट टू अफेक्ट द ट्रांसमिशन ऑफ मोशन, लाइक बेल्ट्स, रोप्स, चेन्स, राइट? इजिली यू सी बेल्ट्स देख सकते हैं, आप रोप्स देख सकते हैं, चेन्स के लिए भी देख सकते हैं, तो भी फ्लेक्सिबल लिंक है. एक जगह से दूसरी जगह हम मोशन ट्रांसमिट कर रहे हैं. अब वो क्या चीजें हैं बेल्ट के बारे में हम फर्दर नेक्स्ट चैप्टर जो हमारा होगा उसमें डिस्कस करेंगे. चेन्स भी उसी में है, रोप्स में, इसकी एफिशिएंसी भी चेक करेंगे. बट ये आता है किसमें, आपने ये नोट करना है, राइट? दैट इज द थिंग इज फ्लेक्सिबल लिंक. नेक्स्ट इज फ्लूइड लिंक. सो फ्लूइड लिंक, व्हाट इज फ्लूइड लिंक? लास्ट टाइम हमने हाइड्रोलिक्स एंड न्यूमेटिक्स रीड किया था, तो अच्छे से फ्लूइड के बारे में डिस्कस किया. तो जो भी हमारा हाइड्रोलिक प्रेस है, ठीक है, जो हाइड्रोलिक जैक है, हाइड्रोलिक रैम है, दैट इज डायरेक्ट लिंक विद द फ्लूइड लिंक. सो फ्लूइड लिंक इज वन व्हिच फॉर्म हैविंग अ फ्लूइड, राइट? सो मोशन जो ट्रांसमिट होगा बाय द प्रेशर, राइट? पास्कल्स लॉ यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं, ब्रेक्स का देख सकते हैं एग्जाम्पल्स. ओके, क्लियर दिस थिंग? तो टाइप्स ऑफ काइनेमेटिक पेयर, राइट? इसका डायग्राम स्फेरिकल है, इसमें स्फेरिकल पेयर है, ठीक है, टर्निंग पेयर है, स्लाइडिंग पेयर है, ठीक है, स्लाइडिंग पेयर है, रोटेटिंग भी इसमें यूटिलाइज हो सकता है, ये भी स्लाइडिंग पेयर है, राइट? सो यहाँ पे देखेंगे हम डिपेंडिंग अपॉन द मैकेनिकल अरेंजमेंट्स, राइट? कि हमारे पास आगे कौन कौन सी जो है वो मैकेनिकल अरेंजमेंट्स हैं, राइट? कौन कौन सी है इसमें? सबसे पहले क्लोज पेयर, पहले ओपन पेयर है, वो कौन कौन सा? क्लोज पेयर होता क्या है? द टू एलिमेंट्स पेयर हेल्ड टुगेदर मैकेनिकली सो एज टू हैव सक्सेसफुली कॉन्स्ट्रेंट. सक्सेसफुली कॉन्स्ट्रेंट मीन्स जो कहीं भी वहां उसकी मूवमेंट होगी बट एक डायरेक्शन में होगी. जैसे स्लाइडिंग पेयर है, मैंने स्लाइडिंग पेयर आपको दिखाया था, अपने कारपेंट्री शॉप में भी ये डायग्राम बनाया होगा. ये स्लाइडिंग पेयर यू सी, ये मूव नहीं कर रहा है, आई डोंट नो, क्लिप आर्ट तो मैंने लगाया था. ओके, सो ओपन पेयर, ओपन पेयर, राइट? सो ओपन पेयर व्हेन टू लिंक्स आर नॉट हेल्ड, राइट? व्हेन टू लिंक्स आर नॉट हेल्ड टुगेदर मैकेनिकली दे कंस्टिट्यूट्स अनक्लोज्ड पेयर. ओके, यू सी द बेल्ट इज ड्रिवन देयर, टाइट साइड, स्लैक साइड, सब पढ़ेंगे हम आगे. तो दैट इज द एग्जांपल ऑफ ओपन पेयर. ट्रांसमिट तो मोशन कर ही रही है ये, ऐसा नहीं है कि ट्रांसमिट नहीं कर रही है, ठीक है? सो दैट इज ओपन पेयर एग्जांपल. और क्लोज पेयर के लिए आप देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड पे, दैट इज स्लाइडिंग पेयर, राइट? लोअर पेयर एंड हायर पेयर, राइट? अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. तो ये डिपेंडिंग अपॉन द नेचर ऑफ कॉन्टैक्ट था, लोअर पेयर एंड सॉरी आपका क्लोज पेयर एंड ओपन पेयर, दैट इज डिपेंडिंग अपॉन द मैकेनिकल अरेंजमेंट, ठीक है? नाउ अकॉर्डिंग टू कॉन्टैक्ट, लोअर पेयर और हायर पेयर. तो लिखेंगे इसके लिए थोड़ा सा, लोअर पेयर के लिए व्हेन टू एलिमेंट्स, लोअर पेयर व्हेन टू एलिमेंट्स ऑफ अ पेयर हैविंग अ सरफेस कॉन्टैक्ट, राइट? व्हेन रिलेटिव मोशन टेक प्लेस, व्हेन रिलेटिव मोशन टेक place and the surface of one element slides over the surface of other, the pair is formed as known as lower pair. It will be seen the sliding pair, turning pair or screw pair easily. Screw pairs, right? Screw pair, देखिए यहाँ से मेरे पास example आ गई है screw pair के लिए, right? तो ये चीज, what is that? This the thing you see. So अपने pen को भी आप देख सकते हो यहाँ पे, pen को घुमा के, that is a screw pair. ठीक है, स्क्रू सबने देखी है, नट एंड बोल्ट आपने पढ़े होंगे, तो वहां से ये चीज के बारे में बात कर रहा है. तो लोअर पेयर क्या है कि जब टू एलिमेंट्स ऑफ पेयर है सरफेस कॉन्टैक्ट लगे, मेन हमने जो यील्ड करना है सरफेस कॉन्टैक्ट, राइट? हायर पेयर व्हेन टू एलिमेंट्स ऑफ अ पेयर हैविंग लाइन और पॉइंट कॉन्टैक्ट, जिसे इसको रिमाइंड करेंगे. तो मोशन बिटवीन देम द टू एलिमेंट्स इज पार्शियली टर्निंग एंड पार्शियली स्लाइडिंग, कुछ टर्निंग होगा कुछ स्लाइडिंग होगा. बेयरिंग, बेयरिंग देखा है सबने, ठीक है, बेयरिंग आपके स्कूटर में लगा होता है, बाइक में है, साइकिल पे है, वो इजिली सी सही देयर, ठीक है? मैं आपको दिखा भी दूंगा, ठीक है?
Now, types of constraint motions. This is very important. This is very important, right? तो ये जनरली पूछ लेता है हमारे से कि भी हमारे पास types of constraints कौन से हैं. हमारे पास three types के constraints हैं. Write down. Number one, incomplete. ठीक है, यहाँ पे too little लिखा, no issue. Completely, incompletely constraint और successfully constraint. So, completely constraint. Completely constraint means when the motion between a pair limited to a definite direction. ये याद रखना, limited. Limited to a definite direction, right? Irrespective of the direction of force applied, the motion is said to be a completely constrained motion, right? The motion of a scale, for example, जैसे scale पर एक ही जगह पे हम motion ले रहे हैं, limited है एक ही direction में, that is a completely constrained. So incompletely constrained. अब incompletely example देख सकते हैं, round hole है आपके पास, एक bar है यहाँ पे, when the motion between a pair can take place in more than one direction, यानी कि रोटेट भी हो रहा होगा ये साइड बाय साइड, तो मोशन इज कॉल्ड इनकम्प्लीटली कॉन्स्टेंट मोशन. एक डायरेक्शन में नहीं है, ठीक है, द चेंज इन द डायरेक्शन इंपेल्स फोर्स में अल्टर, जैसे फोर्स लगेगी उसके अकॉर्डिंगली मूव करेगा. इसकी एग्जांपल क्या हो सकती है, इसकी एग्जांपल शार्प रोटेटिंग इन अ बेयरिंग, राइट, सक्सेसफुली कॉन्स्टेंट. सो व्हेन द मोशन बिटवीन द एलिमेंट्स फॉर्मिंग द बेयर इन सच अ वे दैट कॉन्स्टेंट मोशन इज Not completely by itself, like कुछ load extra का पड़ रहा है हमारे पास. कैसे, आपने फ्लोर मिल देखी होंगी, ठीक है, तो वो ओल्ड फ्लोर मिल में ये बेस्ट एग्जाम्पल है. ऊपर से लोड पड़ रहा होता है, फुट स्टेप बेरिंग आपने देखा होगा, नीचे हमारा बेरिंग होता है, शार्प लोड ऊपर से पड़ रहा है, शार्प रोटेट कर रही है, तो यहाँ पे दो मोशन अब आ रहे हैं, एक तो रोटेट कर रहा है ऊपर से लोड भी आ रहा है. सो यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया, द मोशन ऑफ एन आईसी इंजन वॉल्व, दैट इज द एग्जाम्पल. और जो अगर आपने इसको एक्चुअल में देखना है वर्कआउट करते हुए, यू कैन इजिली गो टू द फ्लोर मिल नियर बाय, जो आटा चक्की वहां जा सकते हैं, वहां पे आप इसको इजिली देख सकते हैं, उसे पूछ सकते हैं कि भैया फुट स्टेप बेरिंग, उसको नहीं पता होगा बट यू कैन सी कि फुट स्टेप बेरिंग कहाँ पे, ये टास्क लगा सकते हो वहां पे. नाउ नेक्स्ट काइनेमेटिक चेन, इट्स वेरी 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर यू, काइनेमेटिक चेन. सो इसके लिए सबसे लिखेंगे, अ कॉम्बिनेशन ऑफ काइनेमेटिक लिंक इन विच Each link forms a part of two kinematic pair and right two kinematic pair and relative motion of each link is completely or successfully. ये word को underline कर लेना, completely or successfully constraint is known as kinematic chain. So हम यहाँ पे again क्या कह रहे हैं, देखें पहले लिख तो लिया है. When the kinematic pairs are coupled in such a way, दो kinematic pairs, kinematic pairs हमने पढ़े हैं, आ जाओ वापिस, आ जाओ वापिस, आ जाओ. हायर पेयर लोअर पेयर उसके टाइप्स थे, हमने काइनेमेटिक पेयर पढ़ा है. काइनेमेटिक पेयर क्या है, टू लिंक्स इज कनेक्टेड इन सच अ वे दैट रिलेटिव मोशन इज कंप्लीटली और सक्सेसफुली कांस्टेंट. दो लिंक ऐसे कनेक्टेड इस तरह से होंगे जो कि रिलेटिव मोशन होगा, जहां वो कंप्लीटली होगा जहां सक्सेसफुली कांस्टेंट होगा, राइट. और बट यहाँ पे हम चीज एक और एड कर रहे हैं, When the kinematic pairs, अब वो पेयर की बात कर रहे हैं, coupled in such a way, यानी कि दो kinematic pair हो जाएंगे, link in such a way that the last link is joined with the first link, इस चीज के बारे में ध्यान देंगे, last link is joined with the, right, मैं यहाँ पे एक डायग्राम से भी आपको समझा सकता हूँ, I think you see this. Is it visible? Link 1, link 2, link 3 and link 4. The first link, देखिए द्वारा देखिए definition में क्या हो रहा है, the last link is joined to the first link. Last हमारा port था और हमने first के साथ join किया. So what will happen? It transmits some definite motion, right? ठीक है, it transmits some definite motion. और साथ में क्या होगा, रिलेटिव मोशन बिटवीन देम, सो दैट इज फॉर्मड अ काइनेमेटिक चेन. सो इन अदर वर्ड्स, काइनेमेटिक चेन में बी डिफाइंड एज द कॉम्बिनेशन ऑफ काइनेमेटिक पेयर जॉइंड इन सच अ वे द लिंक फॉर्म्स अ पार्ट ऑफ टू पेयर्स एंड द रिलेटिव मोशन बिटवीन देम. इस चीज को याद रखना, और सक्सेसफुली कॉन्स्टेंट वर्ड. डायग्राम आप देख सकते हो यहाँ पे लिंक कौन कौन से हुए, जैसे 1, 2, 3, ये 1 मिनट आई एम showing you कि link, अगर डायग्राम आप देख रहे हैं, I'm showing the spotlight.
So link 1, link 2, link 3, link 4 and link 5. So अब E का connection A के साथ हुआ, that forms a kinematic pair, right? तो अब इसके करके कोई ना कोई जो है हमारे पास kinematic pair जो है वो आएगा, और whose pair को हम जो है क्या कहेंगे that, और साथ में उसका relative motion भी होना चाहिए, link condition है और successfully constraint भी होना चाहिए, right? So if you have any doubt about kinematic chain, you can discuss me. Take any query, raise your hands. So, thank you students. We continue with your next lecture. उसमें हम read करेंगे आपका कि ये kinematic chain बनी है कि नहीं है, degree of freedom क्या होता है, log chain है या unconstrained है, या डिग्री ऑफ फ्रीडम के बारे में बात करेंगे, गर्बलर इक्वेशन के बारे में बात करेंगे, इन्वर्जन आ जाएंगे. ओके, सो थैंक्स फॉर टुडे. इफ यू हैव एनी क्वेरी कमेंट बॉक्स में यू कैन मेंशन दिस, राइट.